बच्चों की हरकतें इनकी माँ बाप के पास नहीं पहुंच रही क्या? मुझे तो लगता है इनके वीडियोस हाइड कर लिए जाते हैं जो ये इस तरह की बवासीर फैला रहा है। एबीसीडी याद करने की उम्र में पता नहीं ये दोनों क्या गुल खिला रहे हैं। भाई ये वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेट कौन करता है? मैं सच बोल रहा हूँ, देश का अंत आ गया। अब यही देश संभालेंगे। मोदी जी आप हट जाओ, ये देश संभालेंगे।